We are discussing basic property about looping statements or types of loops. In it loops ke case mein aapne dekha tha two types ke possible loops the based on condition testing, entry control loop and exit control loop. Here we are discussing some basic terms about looping statements. Generally loops three types ke possible the while, do while and for loops. Is case mein while or for loop ka type kya tha? Entry control and do while is a exit control loops. In that case, we should किसी भी loops के regarding बात करें loops को generally four session में logically divide करना possible है. Initialization session और initialization logics. Any loop may have contains four types of logics: initialization, conditional or conditions, then body and increment decrement session or we can say modification sessions. We are discussing all session in details about loops one by one. Means इस session को start करने से जस्ट पहले video को pause करके जस्ट आप सारे points read down करोगे, then points को read down करने के जस्ट बाद then one by one में जस्ट explain करूँगा. First one, initialization sessions. इन sessions को describe करने के जस्ट बाद then three types के loops के different में syntax write करेंगे based on given sessions. First one, initialization session. Initialization session किसी भी loops के respect में वो exactly one time executed हो, means condition true हो या false हो doesn't matter, means initialization session will be executed only exactly one times for any execution of the loops. दूसरा केस, initialization session के places पर किसी भी type का executable statement provide करना possible है, any types of executable statements. Sir, आपकी तरफ से क्वेश्चन क्या होना चाहिए, मींस इनिशियलाइजेशन सेशन के प्लेस पर मोस्टली किस टाइप्स के लॉजिक एक्सप्लॉइट करना चाहिए. इस किसी भी प्रोग्राम्स के रिस्पेक्ट में, किसी प्रॉब्लम को सॉल्व करने के रिस्पेक्ट में अगर आपको कोई भी लॉजिक्स ओनली वन टाइम एग्जीक्यूट करना है, सारे के सारे लॉजिक्स प्लेस करो इन प्लेस ऑफ एज ए इनिशियलाइजेशन सेशन. मोस्टली इनिशियलाइजेशन सेशन में ओनली सिंगल स्टेटमेंट प्रोवाइड करें. जनरली आपके अकॉर्डिंग आप लोग कंसिडर कर, इनिशियलाइज मीन समथिंग any variable initialized by some value I equals to 0 or A equals to 1 like that. Means this particular things को initialization बोलना possible नहीं होगा. Is this is a assignment operations or this may be initialization operation. Initialization का मीनिंग क्या है, किसी भी loops के respect में जब भी किसी loop का execution start हुआ तो execution के regarding में सबसे पहले execution control किस session में enter होगा, inside initialization session. This is a initial point to the execution control, therefore it is considered as initialization session. Just because means aap log consider karte agar assignment operator use hua then initialization session, means initialization session ka value initialize karne se value assign karne se koi bhi relation nahi hua, means iska exactly mean ki it is executed only once. Just next case mein bhi syntactically check karenge. Second case kya hai, किसी भी loop के केस में सबसे पहले execution किसका हो रहा है, initialization session. Then initialization session के जस्ट बाद control send over to the body of the loop. After completing initialization session, control goes to the conditional sessions. Conditions के केस में अगेन two possible cases on condition, either true or false. What do you mean by initialization session? First one, respect to for loops. For loop के केसेस में initialization session लूप के हेडर सेशन में प्रोवाइड करना पॉसिबल है. इसे अगर कोई भी स्टेटमेंट हेडर पार्ट में फर्स्ट सेमी कोलन से पहले पार्ट करोगे, इस पर्टिकुलर थिंग्स को नेम देंगे एज ए इनिशियलाइजेशन सेशन. ये पर्टिकुलर ब्लॉक ओनली वन टाइम एग्जीक्यूट, जब भी एग्जीक्यूशन कंट्रोल इस लूप में एंटर होगा तो सबसे पहले कंट्रोल कहाँ सेंड हुआ, इन साइड दैट प्लेस, देयरफॉर इट इज कंसिडर्ड एज इनिशियलाइजेशन सेशन. सेम एज व्हाइल लूप के रिस्पेक्ट में अगर बात करें, व्हाइल के केसेस में something header then body of the loop. Generally logically कोई भी loop two places where two forms में write होगा, header and body like a conditional statement. Means while loop के केस में same initialization session place करो just before header of the while loop, means in that place. Means while के केस में for loop के केस में for के header part में write करोगे, while के केस में इनिशियलाइजेशन सेशन जस्ट while से और कंडीशन टेस्ट होने से पहले प्रोवाइड करेंगे. do while के केसेस में बात करें, अगेन do while, do while के केस में सिंटैक्स फॉलो करेंगे लाइक दैट, do देन बॉडी सेशन, दिस वन इज समथिंग बॉडी सेशन, देन while देन अदर सेशन बाद में डिस्क्राइब करेंगे, जस्ट वन
डू के केसेस में भी इनिशियलाइजेशन सेशन प्रोवाइड करें इसके बिफोर डू। आप इस केस में सिंटेक्टिकली चेक करें, इस केस में फॉर लूप के अंदर इनिशियलाइजेशन सेशन जस्ट लूप के बिगिनिंग में प्रोवाइड करना पॉसिबल नहीं, से हेडर पार्ट में प्रोवाइड करना पॉसिबल, लेकिन रिमेनिंग लूप्स के केसेस में इनिशियलाइजेशन सेशन का पूरा इनसाइड बॉडी और हेडर पार्ट ऑफ द लूप और आउटसाइड लूप, जस्ट आउटसाइड लूप और जस्ट बिगिनिंग ऑफ द लूपिंग स्टेटमेंट, मीन्स ये पर्टिकुलर स्टेटमेंट ओनली कितनी बार एग्जीक्यूट हो, ओनली वन टाइम्स, मीन्स किसी भी लूप का एग्जीक्यूशन स्टार्ट होने के प्रोसेस में सबसे पहले एग्जीक्यूशन किसका परफॉर्म होगा, इनिशियलाइजेशन सेशंस। नेक्स्ट वन, सेकेंड वन कंडीशंस, फॉर लूप के केसेस में प्रोवाइड क्या करें, हम रिलेशनल और लॉजिकल कंडीशंस, कंडीशन भी सेपरेट केस होगा सेमी कॉलन सी। फॉर लूप के केस में इनिशियलाइजेशन सेशन कंडीशंस और मॉडिफिकेशन और इंक्रीमेंट डिक्रीमेंट सेशन, ये तीनों केस प्रोवाइड करें इनसाइड हेडर सेशंस, देन बॉडी ऑफ द लूप बॉडी। बट इन वाइल्ड केस में हेडर पार्ट में ओनली कंडीशन प्रोवाइड करना पॉसिबल, नॉट अदर थिंग्स, देन बॉडी एंड बॉडी के एंड प्लेस पर ही प्रोवाइड क्या करेंगे, इंक्रीमेंट डिक्रीमेंट सेशन। मीन्स वाइल्ड के केसेस में इंक्रीमेंट डिक्रीमेंट सेशन और बॉडी दोनों ही कर्ली ब्रेसेस के फॉर्म में प्रोवाइड करेंगे, मीन्स इसके लिए कोई सेपरेट प्लेस नहीं है। लॉजिकली लास्ट स्टेटमेंट को कंसिडर करेंगे जो इंक्रीमेंट डिक्रीमेंट सेशंस, डू वाइल्ड के केसेस में इनिशियलाइजेशन देन अगेन बॉडी देन इंक्रीमेंट और डिक्रीमेंट सेशन देन कंडीशंस टर्मिनेटेड बाई सेमी कोलन। इसे थ्री डिफरेंट डिफरेंट सिंटेक्सेस हैं, तीनों लूप्स के एग्जैक्टली मीनिंग कैसे हैं, ऑलमोस्ट सेम। इस जो प्रोग्राम आप मोस्टली फोर के थ्रू बनाओगे सेम प्रोग्राम वाइल के थ्रू भी डिजाइन करना पॉसिबल, डू वाइल के थ्रू भी डिजाइन करना पॉसिबल, सेम है जो प्रोग्राम वाइल के थ्रू बनाना पॉसिबल, सेम प्रोग्राम डू वाइल के थ्रू बनाना पॉसिबल, फोर लूप के थ्रू बनाना पॉसिबल, सेम है जो प्रोग्राम मोस्टली डू वाइल के थ्रू डिजाइन कर, सेम प्रोग्राम मोस्टली फोर और वाइल के थ्रू भी कंप्लीट करना पॉसिबल हुआ, लेकिन तीनों में डिफरेंस क्या है, डू वाइल का टाइप क्या है, एग्जिट कंट्रोल, इसलिए इसका बॉडी सेशन एटलीस्ट वन टाइम एग्जिट हो, इस टाइप की सिक्योरिटी प्रोवाइड करता है, लेकिन फोर और वाइल के केस में कंडीशन फॉल्स होता है, लूप एक ही बार एग्जीक्यूट नहीं हुआ, क्लियर। वन मोर थिंग्स, मोस्टली आपके माइंड में कंफ्यूजन रहता है अगर तीनों लूप्स के थ्रू सेम प्रॉब्लम सॉल्व करना पॉसिबल है, देन सजेस्टेड केस क्या हुआ, डिपेंड्स अपॉन सिचुएशंस। सपोज सेड अगर किसी लूप्स के रिस्पेक्ट में नंबर ऑफ इटरेशंस और नंबर ऑफ एग्जीक्यूशन ऑलरेडी फिक्स्ड है, ऑलरेडी फिक्स्ड मीन्स अगर आपको कोई लॉजिक 10 टाइम एग्जीक्यूट करना है या 100 टाइम एग्जीक्यूट करना है या 1000 टाइम एग्जीक्यूट करना है, देन इस केस में यूज़ क्या करें, फॉर लूप। ये फॉर लूप यूज़ करें जब नंबर ऑफ इटरेशन फिक्स्ड हो इन एडवांस, अगर आप ऑलरेडी एडवांस में से और लूप आपको एन टाइम एग्जीक्यूट करना है देन यूज़ क्या करेंगे, फॉर लूप। अगर नंबर ऑफ इटरेशंस रन टाइम इनपुट्स पर डिपेंड करते हैं, डिपेंड्स अपॉन इनपुट वैल्यूज, अगर ऑलरेडी एडवांस में फिक्स नहीं देन बेस्ट सूटेबल लूप कौन सा है, व्हाइल। अगर आपको किसी पर्टिकुलर सिचुएशंस में मीन्स नंबर ऑफ इटरेशंस अगर एडवांस में अवेलेबल नहीं है, दूसरा केस पहले बॉडी एग्जीक्यूट करना देन कंडीशन टेस्ट करना, इस टाइप के सिचुएशंस में यूज क्या करेंगे, डू व्हाइल लूप। बाकी तीनों लूप्स के लॉजिकल मीनिंग कैसे हैं, एग्जैक्टली सेम। नेक्स्ट वन कंडीशंस, किसी भी लूप के केस में कंडीशंस के प्लेसेस पर सप्लाई करें मे बी जीरो और नॉन जीरो नंबर और समथिंग रिलेशनल और लॉजिकल एक्सप्रेशंस। लॉजिकली आपको प्रोवाइड क्या करना चाहिए, आइदर रिलेशनल एक्सप्रेशन और लॉजिकल एक्सप्रेशंस लाइक दैट। कंडीशंस के प्लेस पर सप्लाई करें सम एक्सप्रेशंस दैट वन। किसी भी लूप का बॉडी एग्जीक्यूशन कंप्लीटली डिपेंड करेगा, डिपेंड्स अपॉन कंडीशन ऑफ द लूप, मीन्स लूप का कंडीशन जब तक ट्रू है तब तक बॉडी पार्ट एग्जीक्यूट हो, अदरवाइज कंट्रोल सेंड हुआ आउटसाइड बॉडी ऑफ द और कंडीशन ऑफ द लूप्स। रीड दिस एग्जाम्पल्स और पॉइंट्स इन दिस सेशन ऑल्सो वी कैन प्लेस एनी टाइप ऑफ एग्जीक्यूटिव स्टेटमेंट, लॉजिकली वी मस्ट प्लेस रिलेशनल और लॉजिकल एक्सप्रेशन। नेक्स्ट वन बॉडी सेशन मीन्स दैट पार्ट। फॉर लूप के केस में बॉडी पार्ट सेपरेटली प्रोवाइड करें, जबकि व्हाइल और डू व्हाइल के केस में बॉडी और इंक्रीमेंट डिक्रीमेंट सेशन सेम प्लेस पर प्रोवाइड करें। बॉडी इट इज एक्चुअल एग्जीक्यूटिव सेशन ऑफ द लूप, मीन्स बॉडी पार्ट के अंदर हमेशा वो स्टेटमेंट प्रोवाइड कर जो इटरेटिवली और रिपीटेडली आपको एग्जीक्यूट करना है। इफ यू वांट टू एग्जीक्यूट सम स्टेटमेंट्स रिपीटली बेस्ड ऑन टिल द कंडीशन इज ट्रू, देन इस केस में यूज क्या करेंगे, बॉडी सेशन। मीन जो स्टेटमेंट्स आपको बार बार एग्जीक्यूट कराना है जो कि प्रोग्राम का एक्चुअल लॉजिकल पार्ट है, प्लेस करो इनसाइड बॉडी ऑफ द लूप्स। किसी भी लूप का बॉडी कब तक एग्जीक्यूट हो, जब तक कंडीशन ट्रू है।
देन बॉडी कैन बी एम्प्टी, किसी भी लूप के रिस्पेक्ट में बॉडी पास करना कंपल्सरी नहीं। अगर बॉडी सेशन के अंदर सिंगल स्टेटमेंट है, चाहे वो फोर लूप हो या अदर लूप्स, अगर सिंगल स्टेटमेंट है देन कर्ली ब्रेसेस से भी टर्मिनेट करना पॉसिबल है, फर्स्ट सेमी कॉलन से भी टर्मिनेट करना पॉसिबल हुआ। अगर लूप्स के केस में एक से ज़्यादा स्टेटमेंट है, मल्टीपल स्टेटमेंट्स प्रोवाइड करना, देन यूज क्या करेंगे, कर्ली ब्रेसेस। देन मॉडिफिकेशन और अपडेशन सेशंस, किसी भी लूपिंग वेरिएबल्स को इटरेट करना है, जिस वेरिएबल्स के थ्रू लूप इटरेट हो रहा है, अगर वेरिएबल्स के वैल्यू में कोई भी चेंजेस करना है, चेंजेस प्रोवाइड करेंगे इन द फॉर्म ऑफ मॉडिफिकेशन और अपडेशन सेशंस। फॉर लूप के केस में इंक्रीमेंट डिक्रीमेंट सेशन टॉप में प्रोवाइड या हेडर पार्ट में प्रोवाइड करना पॉसिबल, जबकि व्हाइल और डू व्हाइल में बॉडी के एंड प्लेस पर प्रोवाइड करें मॉडिफिकेशन और इंक्रीमेंट डिक्रीमेंट। अदर सम डिफरेंसेस और कंपेरिजन बिटवीन फॉर डू व्हाइल एंड व्हाइल लूप्स। फर्स्ट वन, फॉर लूप्स के केसेस में इनिशियलाइजेशन सेशंस इज अ ऑप्शनल। अगर इनिशियलाइजेशन सेशन पॉइंट के देन डायरेक्टली यूज करो फर्स्ट सेमी कॉलन देन कंडीशन एंड इंक्रीमेंट डिक्रीमेंट सेशन, सेम एज कंडीशन इज ऑल्सो ऑप्शनल इन फॉर लूप। फॉर लूप के केस में इनिशियलाइजेशन सेशन प्लस कंडीशन प्लस इंक्रीमेंट डिक्रीमेंट सेशन, तीनों ही सेशन कैसे हैं, ऑल आर ऑप्शनल। ठीक है, सिंटेक्स एग्जैक्टली फॉलो करना कंपल्सरी। अगर आप कोई भी सेशन प्रोवाइड नहीं करें देन एग्जैक्टली टू सेमी कॉलन्स प्रोवाइड करना कंपल्सरी, स्पेसिस आर डजंट मैटर। देन अगर कोई भी कंडीशन प्रोवाइड नहीं करते, इस केस में कंसीडर होगा बाई डिफॉल्ट कंडीशन इज ऑलवेज ट्रू, डिफॉल्ट कंडीशन इज ऑलवेज ट्रू। फॉर लूप के केस में सी लैंग्वेज के अंदर केवल फॉर लूप एक ऐसा सेशन है जिस केस में कंडीशन पास करना कंपलसरी नहीं, रिमेनिंग सभी केस में कंडीशन और आर्गुमेंट पास करना कंपलसरी हो, चाहे वो इफ का केस हो, स्विच का केस हो, या व्हाइल और डू व्हाइल। व्हाइल और डू व्हाइल के केस में कंडीशन पास करना कंपलसरी हुआ, जबकि फॉर के केस में कंडीशन कैसा है, ऑप्शनल, डिफॉल्ट कंडीशन इज ऑलवेज ट्रू। इंक्रीमेंट डिक्रीमेंट सेशन इज ऑल्सो ऑप्शनल, बॉडी सेशन इज ऑल्सो ऑप्शनल, बॉडी में भी एम्प्टी, मीन्स एम्प्टी बॉडी को कर्ली ब्रेसेस से भी टर्मिनेट करना पॉसिबल और फर्स्ट सेमी कॉलन से भी टर्मिनेट करना पॉसिबल, इट इज ऑल्सो वैलिड लूप। लेकिन इसका टाइप क्या हुआ, इनफाइनाइट, बिकॉज कंडीशन कैसा है, ऑलवेज ट्रू। देन इसके बाद अगर रिमेनिंग कोई भी स्टेटमेंट है, देन स्टेटमेंट कभी भी एग्जीक्यूशन का पार्ट नहीं होगी, मीन्स इसके इसमें कोई एरर नहीं आएगा, लेकिन ये प्रोग्राम एग्जीक्यूट होगा इनफाइनाइट टाइम्स। नेक्स्ट वन, फॉर लूप, व्हाइल लूप, व्हाइल लूप के केस में इनिशियलाइजेशन सेशन दोनों केस में कैसे हैं, ऑल्सो ऑप्शनल, कंडीशन पास करना मैंडेटरी होगा, नॉट ऑप्शनल, कंडीशन इज मैंडेटरी। नेक्स्ट वन, बॉडी इज ऑल्सो ऑप्शनल, इंक्रीमेंट डिक्रीमेंट सेशन इज ऑल्सो ऑप्शनल, इस केस में कर्ली ब्रेसेस से भी टर्मिनेट करेंगे और मे बी बाई यूजिंग सेमी कॉलन, इट इज ऑल्सो वैलिड। सेम एज व्हाइल, व्हाइल के केसेस में हेडर पार्ट के जस्ट बाद अगेन सेमी कॉलन प्रोवाइड करना कंपलसरी है, प्लस बॉडी सेशन बात करें, बॉडी या तो कर्ली ब्रेसेस से सेपरेट होगा या फिर सेमी कॉलन, मीन्स बॉडी सेशन में और डू और व्हाइल के बिटवीन में एटलीस्ट वन सेमी कॉलन होना कंपलसरी है और कर्ली ब्रेसेस, अगर एक से ज़्यादा स्टेटमेंट है देन कर्ली ब्रेसेस फॉलो करना कंपलसरी, अदरवाइज सिंगल सेमी कॉलन। अगर इस टाइप से प्रोवाइड करो इट इज इनवैलिड सिंटैक्स, कंपाइल टाइम एरर। दिस इज द डिफरेंट डिफरेंट बिहेवियर ऑफ द लूपिंग स्टेटमेंट। नेक्स्ट सेशन में डिस्कस करें वन बाय वन डिफरेंट डिफरेंट एग्जांपल्स।